चाल को चाल तथा दूरी का है, शॉर्ट मेथड से करेंगे हम लोग। अगर कोई व्यक्ति अपनी यात्रा की आधी दूरी 6 किलोमीटर प्रति घंटा से चलता है और बाकी की आधी यात्रा 3 किलोमीटर प्रति घंटा से चलता है तो इसकी औसत चाल बतानी है, एवरेज स्पीड। तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करते हैं, जब हमारी दूरी समान है, क्योंकि आधी दूरी बोला तो दूरी समान है, तो ऐसी कंडीशन में जो औसत चाल होती है वो बराबर होती है 2 इंटू दोनों चाल का गुणनफल 6 इंटू 3 और डिवाइड बाय दोनों चाल का योगफल 6 + 3। सोल्व करेंगे इसको, इनको गुणा करने पर 6 दूनी 12 या 36 और 6 3 9 और 9 से काट देंगे 9 चौक 36। तो इसकी औसत चाल हो जाएगी 4 किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन नंबर बी राइट आंसर।